क्या नाम है आपका? प्रवीण शर्मा। कहाँ से हैं आप? मैं जम्मू से हूँ। जम्मू से हैं। आप हमारे पास पहले ट्रीटमेंट लेने आए और अब आए तो एक जनी को आप लेकर आए साथ में ट्रीटमेंट कराने के लिए। तो क्या क्या दिक्कत थी जब हमारे पास आई थी आप पहले तो मेरी बुरी हालत थी, मेरी पूरी बॉडी समझो डैमेज थी। अच्छा। उस टाइम मैंने ट्रीटमेंट कराया तो 70% मेरे को रिलीफ मिला। रिलीफ मिल गया तो कितने साल से परेशान थे आप? मैं 8 साल से था। 8 साल से मेरे को काफ़ी दिक्कत हो रही थी। काफ़ी दिक्कत हो रही थी। तो ये आप पेशेंट भी लेकर आए, एक बार चल के दिखाइए। आप चल के दिखाइए, बैठ के दिखाइए। आप किसे लेके आए? आप? मैं अपने अंकल जी को भी लेके आया हूँ साथ में। ठीक। तो आपको कैसा लग महसूस, और लोगों के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? मैं तो बोलता हूँ सबसे बेस्ट थेरेपी है, बेस्ट ट्रीटमेंट है। जी जी। जिसको भी ये प्रॉब्लम हो वो आए और ट्रीटमेंट करवाए अपना। जी जी। एक बार करवाए, ज़्यादा नहीं है, एक बार तो जरूर आना। जी जी। मैं जम्मू से हूँ, डिस्ट्रिक्ट कठुआ से हूँ। ठीक।